मंगवाया है। ये देखिए, थोड़ा छोटा है लेकिन बहुत अच्छे फीचर है इसके अंदर। और ये जो यहाँ पे कैमरा है, अगर आप इसमें से ऐसे देखेंगे तो कुछ नहीं है, वो बस ऐसे शो के लिए है। इस बड़ी स्क्रीन से देखना पड़ेगा आपको। यहाँ पे आप चार्जर लगा सकते हैं। इस कैमरा को सेल नहीं चाहिए, चार्ज करने की ज़रूरत है। और यहाँ पे मेमोरी कार्ड, एक छोटा सा मेमोरी कार्ड चाहिए होता है। तो आप इसमें फ़ोटो खींच सकते हैं बिना मेमोरी कार्ड के, लेकिन अगर आपको इसे किसी और डिवाइस में ट्रांसफ़र करना है या फिर अगर आपको कोई वीडियो बनानी तो आपको मेमोरी कार्ड चाहिए होगा। तो यहाँ डब्बे पे एक फोम है जिससे इस कैमरा की स्क्रीन को कोई ना देखे। और यहाँ फोम के नीचे आपको इंस्ट्रक्शंस मिलेंगे, मैंने ये पढ़ चुके हैं। फिर आपको ये बॉक्स मिलेगा, ये खाली प्लेन, मतलब खाली नहीं, भरा हुआ प्लेन वाइट बॉक्स। इसको खोलेंगे तो इसके साथ उसका चार्जर आता है, लेकिन एडेप्टर आपको चाहिए होगा। और ये है उसकी स्ट्रिंग, इसे हम कैमरा में बांध के अपने गले में टांग सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे बांधते हैं, बहुत इजी है। ये जो छेद है ना छोटा सा, यहाँ पे आपको इसे ऐसे डालना है। तुमसे डर नहीं रहा, लेकिन आप किसी पेरेंट्स से करवा लेना। मुझे आता है लेकिन होल इज वेरी स्मॉल। नहीं, स्मॉल नहीं है, पहले डाला हुआ है। देखिए डल गया। कि फिर आपको इसे ऐसे करना है, ये देखिए, नॉट बांधने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी। अब आप इसे पहन सकते हैं और ऐसे फ़ोटो खींच सकते हैं। मैं इसे उतार देती हूँ। ओके, तो इसे ऑन करने के लिए आपको ये पावर बटन है, इसे आपको 3 सेकंड तक दबाना है। ये देखिए ऑन हो गया। तो ऐसे ही आपका ये फोटो का आएगा। अब जैसे ये ऊपर जो बटन है, हम इसे क्लिक करेंगे और ये फ़ोटो खींच गई। अब अगर आपको फ़ोटो देखनी है तो ये लेफ़्ट नहीं सॉरी राइट बटन दबाना है। चलिए दबाते हैं इसे, राइट बटन, और ये इमेज ब्राउज़र में जा। तो गाइस, ये जो बटन है इससे आप वीडियो मतलब फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं और वीडियो स्टार्ट या ऑफ कर सकते हैं, और इसे ओके भी दबा सकते हैं। जैसे ये दबाया तो ये सारी इमेजेस है जो मैंने खींची थी, ये देखिए मेरी इमेज है। और जैसे ये इमेज मैंने अभी खींची थी। और अगर आपको डिलीट करना है तो आपको इसे भी बैक करना है, थोड़ा टाइम लगेगा। हाँ ये देखिए, और ये लेफ़्ट बटन, तो ये लेफ़्ट बटन सेटिंग्स का है, इसमें आपको फाइल मैनेजमेंट में क्लिक करना है, फिर इसे फ़ोटोज़ पे क्लिक करना है। अब जैसे ये फ़ोटोज़ है जो इतनी भी मैंने खींची है, ओके, तो जैसे कौन सी फ़ोटो में डिलीट करूँ, जैसे ये फ़ोटो है, इसे या ऑप्शंस है तो हमें सेटिंग्स का बटन फिर दबाना है, या डिलीट आ रहा है, क्लिक और डिलीट, क्लिक, तो वो डिलीट हो जाती है। अब हम बैक दबाएंगे, और अगर जैसे ये आ रहा है तो इसे दबाएंगे तो वो बैक नहीं होगा, तो आप इसे भी दबा सकते हैं। बैक हो जाओ, टाइम लेता है शायद, मुझे भी नहीं पता वैसे तो। ओके, हो गया। अब यहाँ सेकंड है गेम्स। गेम्स में यहाँ 4 गेम्स है, आप खेल सकते हैं। फिर ये डेट वगैरह, ये सारा आपका काम नहीं है, वो सारे आपके पेरेंट्स करेंगे। ओके, तो और कुछ तो है नहीं इसके अंदर। और हाँ, एक चीज़ बता रही हूँ, ये जो बैटरी है ये अभी फुल है, मतलब 3/4 बैटरी है। जैसे इसके सेक्शंस होते हैं 1/4, 2/4, 3/4 और फुल। तो अगर जैसे 1/4 हो तो मतलब थोड़ी सी बची है, 2/4 हो तो मतलब हाफ है, मतलब
आपको पता है 3/4 हो जो अभी ये हो रही है, और अगर पूरी ये ख़त्म इसका मतलब आपको यहाँ चार्ज पे लगाना है। इसकी वायर आती है, बस आपको अडेप्टर चाहिए। यहाँ मेमोरी कार्ड है, और जैसे ये अभी वीडियो पे आया हुआ है क्योंकि मैंने इसे दबाया था, इसे दबाने से होता है। ये देखिए, नो मेमोरी कार्ड अवेलेबल। अब अगर आपको इसे फ़ोटोज़ में करना है वापस, तो आपको इसी को दबाना है। ये देखिए हो गया, ये डॉट आ रही है कैमरा पे, इसका मतलब हो गया है। ओके, और गाइस मैं बताना भूल गई, ये जो पावर का बटन है इसे भी आप फिर से दबा के रखना है जब तक ये ऐसे बंद नहीं होता। ठीक है गाइस, तो ये थी मेरी कैमरा की वीडियो। आई होप कि आपको समझ आया हो कि इस कैमरा को कैसे चलाते हैं। इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, और मैं किचन सेट की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डालना भूल गई थी, तो मैं वो भी डाल दूंगी। अगर आपको ये कैमरा अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के लिए शेयर करना अगर वो कोई कैमरा के लिए ढूंढ रहे हैं, क्योंकि जैसे जो रियल कैमरा आता है वो इतना महंगा आता है। सेम ही सेटिंग्स है, बस इसकी कंट्रोल्स थोड़ी मुश्किल है, और इसमें जैसे गेम्स भी है, उसमें गेम्स नहीं होती इसलिए, और 900 का है सिर्फ। और कमेंट करके बताना अगर आपके पास ये कैमरा है या फिर अगर आप इसे लेंगे। बाय गाइस, फिर मिलेंगे।